दोस्तों यहाँ पर मोटा आदमी बाहर लेटकर आराम से सो रहा होता है और पीछे कमरे में खड़ा लंबा आदमी पाइपों को जोड़कर एक लंबा सा पाइप बना लेता है और मोटे आदमी की रखी पेप्सी को उसमें डालकर पीने की कोशिश करने लगता है। और दोस्तों लंबा आदमी बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद कुछ देर के बाद उस बोतल के अंदर उस पाइप को डाल देता है और बहुत ही मजे के साथ पेप्सी को पीने लगता है। और ये सब करते हुआ देख उसको बौना आदमी देख लेता है। तभी बौना आदमी भागता हुआ जाता है और एक बोतल में गंदा पानी भरकर लाता है और उस बोतल के अंदर डालने लगता है। और दोस्तों मोटे आदमी को कुछ भी पता नहीं होता क्योंकि वो बहुत ही मजे में यहाँ पर सो रहा होता है। और दोस्तों आगे जाने वाला उसको देखकर तो आप लोगों की कभी हंसी नहीं रुकेगी, पर उसको देखने से पहले दोस्तों आपको आपके मेरे मोबाइल फोन की कसम वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप लोग ऐसा नहीं करोगे तो आपका मोबाइल को रात में चुरा के भाग सकता है, तो मुझसे मत बोलना। और दोस्तों एंड में लंबा आदमी जैसी पेप्सी को पीता है तो उसके बाद उसमें गंदा पानी आने लगता है, जिसके बाद लंबे आदमी के पेट में बहुत ही डट के दर्द होने लगता है और वो सब में भागा भागा फिरता है और बहुत ही डट कर रोने लगता है।